जिन्नी मर्जी अफीम खांदे हो, डोडे खांदे हो या किसी तरह का कोई नशा खांदे हो, बरशाशा जेकर जिवें मौसम बदल रहा वा हुण खांसी जुकाम बुखार गले दी रिलेटेड कोई दिक्कत होण 60 खंड डब्बियां जिहदा MRP हैगा वा 297 बट तुहानूं हमेशा बाजार चों तुहानूं ब्लैक च ही मिलनियां ने। अद्धा चमचा सवेरे शाम दुध नाल लवो। अफीम का नशा करते हो, डोडे खांदे हो, सर्दी जुकाम लगी होवे तुसीं ये यूज करना शुरू कर लो, तुहाडी अफीम दा लेना बंद हो जाएगा। ਇਹਦੇ ਨਾਲ छोटा नुस्खा तैयार कर लवो। ਤੁਸੀਂ बंग बसम 10 ग्राम, 7 किलो 10 ग्राम, मोती विस्ची 5 ग्राम चंगी तरह मिक्स कर लो, खरड़ कर लवो। मलाई च रख के तिले जिड्डा रख के ना मलाई दे विच लेना शुरू कर लो, ताकि मैदे की गर्मी क्योंकि जी बरसाशा है बहुत गर्म होंगी है तो खुश्क भी बहुत होंगी है। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ कि ਤੁਹਾਡੀ ਲੀਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ कोई गर्मी पैंदी होवे